इलायची खाने से आपकी बॉडी से मोटापा बहुत जल्दी जाता है। अगर आप इलायची का पानी बॉयल करके रेगुलरली पिएंगे तो आपको यूरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं होंगी और यूरिन की क्वांटिटी बढ़ जाती है, जिसके कारण बॉडी में जो स्वेलिंग है वो कम हो जाती है। और एक इलायची का बहुत अच्छा यूज़ हम क्या कर सकते हैं कि इलायची पाउडर बना के रखें, और अगर किसी को भी खांसी है तो थोड़ा सा इलायची पाउडर आप शहद में मिक्स कर लीजिए और उसको दिन में 4-5 बार चाट लीजिए। उससे आपको जो कफ से होने वाली खांसी है या जो रेगुलर थोड़ी थोड़ी खांसी रहती है उससे भी रिलीफ मिलेगा। इलायची बहुत इजीली घर में अवेलेबल है, और अगर हम इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं चाहे चाय के साथ या पानी को बॉईल करके उसके साथ, दोनों ही केसेस में ये हमारी बॉडी में से टॉक्सिन्स को रिलीव करती है और यूरिन की क्वांटिटी बढ़ा देती है।